चलो सच कहूं तो मेरे पास अल्फाज नहीं अपनी सफाई पेश करने के। मैं भी तुम्हारा गुनहगार हूं, बाकियों की तरह मैंने भी तुम्हें तकलीफें दी, अजियतें दी। मैं तुम्हारी माफी का हकदार तो नहीं, पर हो सके तो मुझे माफ कर देना। मैं बस अपने आप में नहीं था, पता नहीं क्या हो गया था मुझे। तुम्हारे मुंह से उसके लिए मोहब्बत का इकरार सुना तो मैं मर सा गया था। मुझे लगा ये रिश्ता तुम्हारे लिए एक बोझ, तुम्हें इस बोझ से आजाद करना चाहता था। चाहता था कि तुम उसके पास चली जाओ, तुम्हें खुश देखना चाहता था। वो जाना तो मुझे जो सजा देना चाहोगी मंजूर है, मुझे मैं कुछ नहीं कहूं, चलता हूं। कहां जा रहे? अभी बात खत्म तो नहीं हुई है, बल्कि मेरी बात तो शुरू ही नहीं हुई। हमेशा यही करते हो, अपना फैसला सुनाते हो और चले जाते हो। 22 महीने 17 दिन तुम्हारे नाम, तुम्हारी मोहब्बत के नाम गुजार दी, फिर भी तुम्हें यकीन नहीं आया मेरी मोहब्बत पर। जब ये सुना कि मोहब्बत करती हूँ तो आके पूछा क्यों नहीं मुझसे कि किससे मोहब्बत करती हूँ? खुद ही फैसला किया और चले गए रिश्ता तोड़ने। तुम तो कहते थे कि दुनिया में अगर कोई मुझे जानता है तो तुम जानते हो, ये जानते हो तुम मुझे? मैं भटक गया था उजाला, मुझे लगा तुम उसे मोहब्बत करती हो, उसी के साथ रहना चाहती। सोच भी कैसे लिया तुमने? तुम नहीं जानते थे कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, तुम्हारे बगैर रह नहीं सकती। अब मैं कैसे तुम्हारा हाथ पकड़ू? सुनी सुनाई पर छोड़ के चले जाते हो। तुम सही कह रहे थे, तुम वाकई सजा के हकदार हो, सजा मिलेगी तुम और सारी जिंदगी मिलेगी। आज के बाद तुम अपनी जिंदगी और अपनी जिंदगी के सारे अख्तियारात मुझे सौंप रहे हो। आज के बाद तुम्हारी जिंदगी के सारे फैसले मैं करूंगी। देख क्या रहे हो, कसम खाओ। मेरी जिंदगी और जिंदगी के तमाम अख्तियारात तुम्हें देता हूं। सांस टूट जाएगी लेकिन ये रिश्ता नहीं टूटेगा। कसम खाता हूं। अब एक और बात कान खोल कर सुन लो, मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करती हूँ, हमेशा तुमसे ही की और आइंदा भी तुमसे ही करूंगी। समझ आई? तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? क्या बोलूं? यही बोलूं कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। आप हंस क्यों रहे हो? मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूं, कल भी करता था, आज भी करता हूं और हमेशा करता रहूंगा। क्योंकि मैं ग्रीन हूं।